असली बुक मिली। थर्ड क्वेश्चन, हैड मार्गी इवन सीन अ बुक बिफोर? क्या मार्गी ने ऐसी बुक पहले देखी थी? नो, शी हैड नेवर सीन इट। नहीं, उसने इसे कभी भी नहीं देखा। फोर्थ क्वेश्चन, व्हाट थिंक अबाउट द बुक डिड शी फाइंड स्ट्रेंज? उसको बुक के बारे में अजीब चीजें क्या दिखी? आंसर, द बुक हैड येलो एंड ब्रिलियंट पेपर।